مثل له ولا مثال له ولا ماثل له ولا مثيل له ولا ضد له ولا ند له ولا شد له ولا حد له ولا كفر له ولا كفيل له ولا ولد له ولا والد له ولا مولود له ولا زوجة له ولا عديل له أزليا أبديا سرمديا سمديا نوريا أحديا زهريا لا زوال له ولا زمان له ولا مطعم له ولا يخرج منه شيء ولا دخيل له ومشهد سيدنا مولانا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومحبوبنا ومحبوب ربنا وغوثنا وغياثنا ومغيثنا وعيننا وعيننا وريامنا ومعيننا ولوفنا ويقيننا وكريمنا وبشيرنا ونذيرنا ووكيلنا وكفيلنا ووسيلتنا وملجانا ومعوانا ونور ديننا ونور أجسادنا ونور أرواحنا ونور عيوننا ونور صدورنا ونور قلوبنا ونور سبلنا ونور أولنا ونور باطننا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأزواجه وعشيرته وعترته وأحبائه وأولياء أمته وأمته أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد قد أفلح من زكاها وقد
قد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها بعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. سب تعریف اللہ تعالی وحدہ لا شریک کے لائق ہے جس کی ہم عبادت کرتے ہیں. گیارہویں شریف کے ماننے والے گیارہویں پکا کر تقسیم کرنے والے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نعرہ لگانے والے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ پڑھنے والے بزرگوں کے مزارات پر جانے والے بزرگوں سے امداد حاصل کرنے والوں کا یہ عقیدہ ہے کہ خدا کے سوا کوئی لائق عبادت نہیں. یاد رکھو اولیاء اللہ کو ہم اولیاء مانتے ہیں خدا نہیں مانتے. دھوکہ دیا جاتا ہے کہ یہ خدا سمجھتے ہیں, غلط ہے. جو ولی اللہ کو ولی اللہ مانتا ہے وہ خدا نہیں مانتا. دوست دوست ہے, خدا خدا ہے. نبی اللہ کو نبی اللہ جانتے ہیں, نبی اللہ کو خدا نہیں جانتے. خدا نے نبی بنایا ہے, ہم نے مان لیا ہے. اگر ہم مجرم ہیں تو معاذ اللہ سب سے بڑا مجرم تو وہ ہے جس نے اتنا شان دے کر نبی بنا دیا. ہاں, ورنہ اس کو معلوم تھا کہ پہلے انبیاء علیہ السلام کو میں نے پیدا کیا, کسی نے خدا کا بیٹا کہہ دیا, کسی نے بھائی کہہ دیا. میں اتنا شان دے کر کیوں بھیجتا ہوں, میں ذرا شان کم کر دوں. لیکن میرے رب نے جتنے شان اور زیادہ عطا کر دی اور ساتھ ہی فرما دیا کہ میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی مشرک نہیں ہو سکتا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, بخاری شریف کی حدیث ہے, کہ مجھے یہ خطرہ نہیں ہے کہ میری امت مشرک ہو جائے گی, مجھے یہ کوئی خطرہ نہیں. لوگ کہیں گے تو کہتے رہیں, کسی کے کہنے سے ہم مشرک نہیں ہو سکتے. بلکہ جو اولیاء اللہ کے ماننے والے ہیں وہ تو شرک کی جڑیں اکھاڑتے ہیں. یہ شان ہے میرے رب العزت کا, ہم کسی کے محتاط نہیں ہیں. یاد رکھو, کسی کی بات ماننے والے نہیں ہیں. غیر اللہ کے ماننے والوں کو ہم کافر سمجھتے ہیں, مومن نہیں سمجھتے. لیکن یاد رکھو, نبی اللہ غیر اللہ نہیں اور ولی اللہ غیر اللہ نہیں. یہ سمجھنے میں فرق ہے. یاد رکھو, یہ ہمارا عقیدہ ہے جو ہم نے کہہ دیا, یہی عقیدہ ہے, اسی پر ہیں. قبروں والوں کی عبادت نہیں کرتے. قبروں والے ہمارے نزدیک قبروں میں ہیں, ٹھیک ہے, ہمارے معبود نہیں ہیں, لیکن مدد ضرور کرتے. ہم نہیں کہتے, کہنے والا ہمیں حکم دے رہا ہے کہ ان سے مدد لے لو, ہم لیتے ہیں. اگر انسان زندہ دنیا میں زمین کے اوپر مدد کر سکتا ہے تو قبروں میں جا کر بصری کی اولا کر سکتا ہے. یاد رکھیے, مسائل بہت ہیں لیکن میں مختصر عرض کروں. پہلی بات تو یہ ہے, خیال یہ تھا کیونکہ میرا جو وسیلہ ہے وہ یہی ہے, کچھ توحید بیان کرتا ہوں, پھر کچھ رسالت کا ذکر کرتا ہوں, اس کے بعد کچھ ولایت کا ذکر کرتا ہوں.
लेकिन चूंकि आज वसलम रजी अल्लाह तआला का दिन मनाया जा रहा है, शायद न्याज भी पकाई हो, तो इसलिए मैं ये चाहता हूं कि इसके मुतल्लिक ही कुछ अर्ज किया जाए ताकि इसके मुतल्लिक कुछ तसल्ली हो जाए। जो ग्यारहवीं देने वाले हैं कि ये जायज भी है या नहीं, हाँ किसी को हम बुरा नहीं कहते, ये नहीं कहते कि ग्यारहवीं न खाने वाले माजल्ला काफिर हैं, याद रखो हमारी तरफ से बिल्कुल ना खाएं, और ना हम खिलाने के लिए तैयार हैं और ना खिलाकर हम राजी हैं। हाँ हम तो कहते हैं जो वसलम रजी अल्लाह तआला अन्हु के मारने वाला है वो ही खा सकता है, दूसरा नहीं खा सकता। अल्लाह ताला जाने ही नहीं देता। जो प्लेट में चीनी की प्लेट में बेहतरीन पकी हुई चीज पड़ी हो, भला वो कोई रईस खाता है, गरीब की क्या ताकत है, बचा कुछा खा जाए तो खा जाए। जो वसलम रजी अल्लाह तआला अन्हु की नियाज हो वो हुजूर के मानने वाला ही खा सकता है, दूसरा नहीं खा सकता, उनकी अंदर चीज जा सकती ही नहीं। ऐसी पाकीज़ा चीज पकी हुई उसके ऊपर कुरान पड़ा हुआ, भला वो कैसे जाए अंदर, नहीं जा सकते, अल्लाह ताला नहीं जाने देता। ग्यारहवीं वाले को ग्यारहवीं वाला क्यों कहते हैं? अफसोस ये है कि हमारे सुन्नी याद नहीं मसाइल रखते, याद रखा कि आप लोग मुहिब बड़े हैं, मैं समझता हूं। हैदराबाद वालों को मैं सारे पाकिस्तान में फौकियत देता हूं कि मोहब्बत में बहुत ऊंचे हैं, लेकिन मसाइल याद रखने में जरा कमजोर है। हाँ इसलिए मसाइल याद रखें ताकि दुश्मन जिस वक्त सवाल करे फौरन आप जवाब दें। आपका भी हक है कि आप मसाइल याद रखें। ग्यारहवीं वाले को ग्यारहवीं वाला क्यों कहा जाता है? पहले तो यही मसला है, इसको साफ किया जाए। याद रखना हजरत गौसुल आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु की विलादत बासआदत ग्यारहवीं तारीख को हुई है, रबी उस्तानी की ग्यारहवीं को, ताकि साबित हो जाए नबूवत से वलायत का दर्जा कम है। हुजूर की विलादत 12 को है और गौसुल आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु की विलादत 11 को है, एक दर्जा नीचे आ गया, एक दिन पीछे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना रबीउल अव्वल शरीफ का है, गौसुल आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु का महीना रबीउल थानी का है, एक महीना भी पीछे आ गया। रबीउल अव्वल शरीफ, रबीउल थानी शरीफ में हजरत गौसुल आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु की पैदाइश है, ग्यारहवीं तारीख ग्यारहवीं वाले रोज़े, ग्यारहवीं कोई विसाल हुआ। जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत भी 12 को और विसाल भी 12 को, गौसुल आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु की विलादत भी 11 को और विसाल भी 11 को, याद रखिए दो चीजें। तीसरा, ग्यारहवीं वाले को ग्यारहवीं वाला क्यों कहते हैं? हुजूर के वालद वालद माजिद से लेकर हजरत हसन अलैहिस्सलाम तक 11 पुश्ते हैं। तीसरी वजह ग्यारहवीं वाले की, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, सय्यदा शबाब अहले जन्नत अल हसन वल हुसैन, ये मेरे दोनों बेटे सैयद हैं हसन और हुसैन। तो हजरत हसन अलैहिस्सलाम तक, हजरत हसन अलैहिस्सलाम तक, आपके वालद माजिद से लेकर हजरत हसन अलैहिस्सलाम तक 11 पुश्ते हैं, ग्यारहवीं वाले हैं। तीन, आपकी वालदा मालदा से लेकर हजरत हसन अलैहिस्सलाम, हजरत हुसैन अलैहिस्सलाम तक 11 पुश्ते हैं। चार, आप हसनी भी हैं हुसैनी भी हैं, वालद माजिद की तरफ से हसनी हैं, वालिदा माजिदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की तरफ से हुसैनी। ये वजूहात हैं ग्यारहवीं वाले के, ग्यारहवीं वाला क्यों कहा जाता है। कितनी हो गए भाई? पांच। एक और अर्ज कर दूं,
हुजूर के साथ ज्यादा भी 11 थे और 11 औलिया अल्लाह थे। 11वीं वाले पक्के हो गए थे। एक और चाहिए, दलायल जरा ज्यादा हो जाए फिर मैं दूसरी तरफ जाता हूं। गौसुल आज़म रज़ी अल्लाह ताला ने मदरसा खोला हुआ था मारिफत का, जैसा कि हमारे उलमा ने मदरसे खोले हैं। तलबा पढ़ाने के लिए इल्म दीन पढ़ाया जाता है, मंतक पढ़ाई जाती है, फलसफा पढ़ाया जाता है, हदीस पढ़ाई जाती है, फिका पढ़ाई जाती है। हजरत गौसुल आज़म रज़ी अल्लाह ताला ने मदरसा खोला हुआ था, मारिफत की तालीम दी जाती थी। चांद की पहली तारीख दर्श खुल जाता था, दाखला हो जाता था, किले में बैठ गए, जितनी भी बैठते, जब तस्मा देना था रात ग्यारहवीं आती, वली अल्लाह बना के सनद दे देते। लोग 40 दिन किला तशी कराते हैं, मेरे गौसुल आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बस 11 तक खत्म कर दिए। ये शान है हजरत गौसुल सात, ये सात तो 11वीं वाले के दलायल हो गए। 11 हैं, लेकिन मैं इसी पर ज्यादा जोर नहीं देता क्योंकि वक्त थोड़ा है और बयान ज्यादा है। अब रहा ये कि ऊपर कुछ खाने के परिणामी चाहिए या नहीं, पढ़ा जाता है आगे खाना रखकर कुछ पकाकर, ये जायज है या नहीं। दलील पहले कुरानी होनी चाहिए। अल्लाह ताला फरमाता है क्या हुआ तुम्हें मालकुम, पता है ना उसको कि मेरा कुरान पढ़ा जाएगा तो लोग कहेंगे ये तो खाने पर कुरान पढ़ा गया, हराम हो गया, ये तो जायज तो नहीं था। अल्लाह ताला फरमाता है मालकुम अल्लाह ताकुलू मिम्मा ज़ुकिरस्मुल्लाह अलैहि, जिस पर अल्लाह का नाम पढ़ा जाता है तुम क्यों नहीं खाते, तुम्हें क्या हुआ, कोई बीमारी तो नहीं है, मालकुम तुम कहीं वही तो नहीं हो, कुरान है मैं नहीं कहता। अल्लाह तारा जरा चोट लगाकर फरमाता है मालकुम, अरे तुम्हें क्या हुआ, या अल्लाह क्या बात है, अल्लाह ताकुलू मिम्मा ज़ुकिरस्मुल्लाह अलैहि, अल्लाह का कलाम पढ़ा गया खाने पर, अल्लाह का नाम लिया गया खाने पर, तुम खाते नहीं, क्या बात है, तुम्हें क्या हुआ, या अल्लाह खा लिया करे, हुक्म हुआ फकुलू मिम्मा ज़ुकिरस्मुल्लाह अलैहि इन कुंतुम बिआयातिही मुमिनीन, अगर खुदा की आयतों पर तुम्हारा ईमान है तो जिस पर अल्लाह की आयतें पढ़ी जाएं खा लिया करो। मालूम हुआ जो खत्म पड़े हुए खाने को खाता नहीं वो कुरान का मुनकिर है। मैं नहीं कहता, कुरान का फैसला है। अगर अल्लाह की आयतों पर ईमान है तो खाली फकलू खा लिया करो, मेरा नाम ही लिया गया है, मेरा कलाम ही पढ़ा गया, ये तो है कुरान का हुक्म। हाँ हुजूर ने कहीं पढ़ा है, हाँ आपने भी पढ़ा है, आपका अमल है। कुरान के आगे तो कोई बोल सकता नहीं, हदीस सुनाएंगे तो फिर ये नहीं, हदीस तो गरीब भी हो सकती है, कुरान सुनाओ। और जब कुरान सुनाते हैं फिर कहते हैं जी कहीं हुजूर ने भी कभी ऐसा काम किया, अरे हुजूर कुरान के दुश्मन थे तुम्हारी तरह, कैसी बातें मनाते हो। मुस्लिम शरीफ की हदीस देखो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खाना पड़ा है, आपने कुछ पढ़ा, उस पर दुआ मांगी और कुछ पढ़ा, क्या पढ़ा हदीस में ये अल्फाज नहीं है, क्या पढ़ा,
लेकिन हर सूरत कुरान पढ़ा होगा और तो कोई ग्रंथ तो पढ़ा नहीं होगा। सही बात है, अगर कुछ और पढ़ा है तो वो तुम साबित कर दो कि कुछ और पढ़ा था। अल्लाह का नाम ही लिया है, कुरान की भी आयत ही पढ़ी होगी और आपने फरमाया अच्छा तकसीम कर दो इसमें बरकत हो। तो मालूम हुआ खाने पर पढ़ना रब करीम का हुक्म भी है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल भी है। आगे नाम लेना जायज है ग्यारहवीं वाले का खाने पर या नहीं? अब बात यह रही कि अगर कहा जाए कि यह खाना ग्यारहवीं वाले का है, जायज है, अब यह बात रही ग्यारहवीं वाले का नाम लिया जाए तो ही सवाब होता है वरना सवाब होता ही नहीं। कहां लिखा है? हदीस है, मैं दिखाता हूं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हजरत साद रजी अल्लाह तआला ने तशरीफ लाए और अर्ज करते हैं इन्ना उम्मी उस्तुलितत नफ्सुहा वलम तूसे इन तसज्जतु अनहा फलहा अजरुन, मेरी वालदा फौत हो गई है, कुछ वसीयत उसने नहीं की, अगर मैं उसकी तरफ से इन तसद्दत को अनहा उसकी तरफ से जैसा कि गौस पाक रजी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ से इन तसद्दत को अनहा, याद रखिए जानते हो ये महदूद जगह है, आम नहीं है, बेशक अगर गलत तर्जमा हो तो हाथ खड़ा करके कह देना गलत है, लेकिन यह याद रखिए जो कहेगा गलत उसको सही करना पड़ेगा। गुजरांवाले की बात है, बड़े अरसे की बात, मैंने जो कहा मैं पहले आम जलसे में यहां नहीं कहता क्योंकि यहां जरा मजमा ऐसा होता है कि इसमें मुशरका होता है। मैंने कहा कि भाई जिसका दिल चाहे हाथ खड़ा करके कह देना कि यह गलत कह रहे, ये तर्जमा गलत है या कुरान की आयत गलत पढ़ रहे हो। अब जो मैंने आयत पढ़ी और पीछे से एक बोला मनसर गलत पढ़ रहे हो, अब हमारा भी इंतजाम था, हमें मालूम था कि ये उन्हीं का डेरा है। मैंने कहा हमारा भी लगातार है भाई, उन्होंने कहा जी है, वो पीछे से निकल आया क्योंकि हमारा इंतजाम पीछे था, वो पीछे से निकल आया जी मैं हूं। मैंने कहा इसको कहो कि जो मैंने गलती की है अलाल ऐलान कह दे कि असल ये है तूने ये गलती की है। उसने बाजू से पकड़ लिया और कहा कि जो गलती है मौली साहब इस मजने में कह दो। कहने लगा मुझे तो पता नहीं, मुझे तो मौली साहब ने कहा था कह देना गलत है। उसने एक मुंह पर दफ्तर लगाया, अरे मौली के देने पर कैसे हो गया गलत है, इतना पता ही नहीं कि गलती है या नहीं है, जनाब ठंड हो गई। हाँ इसलिए मैं कह रहा हूं ये दीन की बात है, सियासी झगड़ा नहीं, सियासी जोड़ तोड़ नहीं, ईमान लाओ या ना लाओ ये जरूरी नहीं है। ला इकराह قد تبين الرشد من الغي، فقیر نے ہدایت کو صاف کر کے دکھا دینا ہے تاکہ قیامت کے دن کو یہ نہ کہے کہ یا اللہ مسئلہ میری سمجھ میں نہیں آیا۔ ضد علیحدہ چیز ہے، تسلیم کرو یا نہ کرو۔ ابلیس کو پتا ہے کہ میں نے جہنم میں جلنا ہے لیکن پھر اپنی دل پر اکڑا ہوا اکڑے ہمیں کیا، اس لیے फकीर ने जो कुछ कहना है कुरान से कहूंगा हदीस से कहूंगा, किसी की जिद से नहीं कहूंगा, अगर जिद से कहूंगा तो अजाब इलाही में गिरफ्तार होगा। मेरा मतलब सिर्फ ये होता है कि मुखालिफ ये ना कहे कि या अल्लाह हमें हिदायत किसी ने सुनाई, मसला जर्रा जर्रा जिसके दिल में शक होगा वो जर्रा जर्रा कुरान और हदीस से इंशाअल्लाह लजीज निकाल कर दिखाऊंगा। नाम लेना जायज है या नहीं? हां इन तसद्दत तो अनहा,
अपनी वालिदा की तरफ से अगर मैं सदका कर दूं, कह दूं ये मेरे वालिदा की तरफ से है भाई, ये गौस पाक का लंगर है, खाना है तो खा लो वरना छोड़ दो। इन तसद्दक तो अनहा, हदीस गलत हो या तर्जमा गलत हो, कह देना के गलत। अब मालूम नहीं, अपने मुल्ला जी से दरियाफ्त कर लेना कि मम्मन उमर ने मुस्लिम शरीफ की रिवायत बाब सदका में ये पढ़ी है। अब ये बताइए सही है या गलत है, एक यंग न लगाने देना। मुल्ला जब यंग लगाता है तो बस लाइन दूसरी तरफ ले गया। कहो ईमान पर के तर्जमा कर दो, ईमान हम अब खुद बखुद ले आएंगे, बस झगड़े की बात नहीं है। इन तसद्दक तो आन है, अगर मैं अपनी मां की तरफ से खर्च कर दूं, फाला हा अजरुन, तो उसे कोई सवाब पहुंचेगा। आपने फरमाया फाला हा अजरुन व लाका अजरुन, उसे भी सवाब पहुंचेगा, तुम्हें भी सवाब होगा। ये मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपके जमाने में ये चीज हल हो चुकी है कि सबके पर मुतवफा का नाम लेना जायज है या नहीं, ये हल हो चुकी है। हुजूर अय्यु सदका तो हब्बो इलैहा, कौन सा सदका मेरी मां की तरफ से किया जाए तो अच्छा होगा। आपने अर्ज किया अल भाव, पानी सबसे बेहतरीन सदका पानी। हिंदुओं के जमाने में तो शायद सबीले लगाई जाती थी गर्मियों में, लेकिन हमारा जमाना आ गया है, अब तो हम पानी पीने को नहीं देते। मुसलमान है, हमने करबला में पानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के खानदान को नहीं दिया, मुसलमानों को कैसे पिलाएंगे भाई? ये तो बड़ी मुश्किल बात है। होटल में चले जाए भाई, पानी का एक गिलास तो पिला दो, किसी दूसरी दुकान पर हो जाओ, मेरे आने में जमाना है। पानी पिलाना बड़ा सवाब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सबसे सब सदकों से बेहतरीन सदका पानी पिलाना है। बड़ा फर्क है, बड़ा सदका है। अफर अबी रंग हजरत साहब रजी अल्लाह तआला ने एक कुआं ही खुदवा दिया, बनवा दिया, चालू कर दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पास से गुजरे, ये किसका कुआं है भाई? ये हुजूर साहब ने बनवाया है। आपने फरमाया हाजा दी उम्मे साहब, ये साहब की मां का कुआं है, उसने अपनी तरफ से नहीं लगवाया, अपनी वालिदा की तरफ से लगवाया है जो फौत हो चुकी है। हाजा दी उम्मे साहब, अगर मुतवफा का नाम लेना ये हराम था तो फिर क्या बस राम ने पानी के